नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल अरविंद कुमार टेक पर। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि दुनिया के करीब 100 देश इस वक्त कोरोना वायरस की चपेट में हैं। इटली में तो कोरोना वायरस काबू से बाहर हो गया है। भारत में अभी तक 110 से अधिक मामले सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के लिए जागरूकता को लेकर सरकार और हेल्थ एजेंसियां भी काम कर रही है। हाल ही में टेलीकॉम कंपनियों ने भी कोरोना वायरस की जागरूकता को लेकर कॉलर ट्यून जारी कर दिया है। लेकिन इस कोरोना वायरस कॉलर ट्यून से लोग परेशान हो गए हैं। सोशल मीडिया पर कोरोना वायरस वाले कॉलर ट्यून को लेकर लोग मजाक बना रहे हैं। लोगों का कहना है कि कोरोना वायरस से लोग मरे या न मरे, लेकिन खांसने वाला यह कॉलर ट्यून जरूर लोगों को मार डालेगा। खैर, यदि आप इस कॉलर ट्यून से परेशान हो गए हैं तो चलिए हम आपको इसे बंद करने का तरीका बताते हैं। अब सवाल यह है कि कोरोना वायरस वाले इस कॉलर ट्यून से छुटकारा कैसे मिलेगा। जब भी आप किसी को कॉल करें तो कोरोना वायरस वाले कॉलर ट्यून शुरू होते ही आपको एक या फिर हैश दबा दे। इसके बाद कॉलर ट्यून बंद हो जाएगा और रिंग की आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी। हालांकि यह ट्रिक कुछ टेलीकॉम कंपनियों के नंबर पर ही काम नहीं करेगा। इस खबर के जरिए हमारा मकसद सरकार के कोरोना वायरस वाले जागरूकता अभियान में बाधा पहुंचाना नहीं है, बल्कि जो लोग बार बार एक ही मैसेज सुनकर परेशान हो गए हैं उनके लिए खबर है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें।